अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा चैनल क्रेजी ए टू जी। एक बार फिर से इस नई वीडियो में आपको वेलकम कहता हूं। और आज की इस वीडियो में आप थंबनेल देख के अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि इस वीडियो में हम कौन सा कारनामा अंजाम देने वाले हैं। एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। ये एक्सपेरिमेंट तो कोई बुद्धू ही अपने आप को बुद्धू कही जा रहा है यहाँ पर। ये एक्सपेरिमेंट तो पागल ही करते होंगे, क्योंकि ऐसा एक्सपेरिमेंट किसी ने नहीं किया होगा मेरे साथ से। तो इस वीडियो में जो हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं वो है अंडे के ऊपर और माचिस की स्टिक जो होती है ना छोटी, जिसके ज़रिए हम आग जलाते हैं, उसके ऊपर हम काफ़ी सारी स्टिक्स जो माचिस की, ये देखें इसके अंदर डब्बी हैं माचिस की जो होती है ना छोटी छोटी, और उनके अंदर से हम निकालेंगे स्टिक्स। तो इसके अंदर से काफ़ी सारी स्टिक निकाल कर तो हम गुच्छा सा बना लेंगे काफ़ी ज़्यादा निकाल कर, और उसके ऊपर फिर अंडे को फ्राई करेंगे और देखते हैं क्या इसके अंदर इसके ज़रिए हम अंडे को फ्राई कर पाते हैं या नहीं। मुकम्मल अंडे को नहीं हम फ्राई करेंगे, अंडे के अंदर जो होती है ना जर्दी, यानी जो पीले से होती है जर्दी, उसे फ्राई करेंगे। सफ़ेदी को क्यों नहीं करेंगे ये मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगा। और जल्दी से बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब और दिखाते हैं आपको कि हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो में। आओ तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए जो चीज़ें हमें ज़रूरी थी, ये देखें मैथ्स भी है हमारे पास, अंडे भी है, इनके रिलेटेड वीडियो है। तो मैं सबसे पहले इसके अंदर से माचिस निकाल लेता हूँ। ये देखिए इसके अंदर आता है डब्बा माचिसों वाला। ये देखिए हमें इतनी ज़्यादा ही चाहिए, तो मैं इसे खोल के इसमें से ज़्यादा सारी माचिसें जो होती है ना स्टिक्स होती हैं जिसके ऊपर मसाला लगा होता है, उसे निकालूंगा, उसका गुच्छा बनाऊंगा और फिर इस अंडे को तोड़कर काट कर उसके ऊपर डालूंगा और फिर उसके साथ आग लगा देंगे और फिर देखते हैं क्या ये फ्राई होता है या नहीं। तो जल्दी से माचिस से निकालता हूँ मैं। तो दोस्तों ये देखें कितनी ज़्यादा माचिस की डब्बी हैं, ये सारी निकाली हैं। अब इसके अंदर से मैं स्टिक्स निकालूंगा जिसके ऊपर मसाला लगा होता है। तो दोस्तों ये देखें हमने जितनी तकरीबन स्टिक्स की ज़रूरत थी माचिस वाली स्टिक्स की, वो हमने निकाली है। देखें गुच्छे बना लिए। अब सारों को जोड़कर हम एक बड़ा गुच्छा बनाएंगे और उसके ऊपर हम अंडे को फ्राई करेंगे। आओ भी। तो दोस्तों फाइनली हमने अपनी जो माचिस की स्टिक निकाली थी उनको जोड़ जोड़ कर ये देखें दो बड़े से गुच्छे बना लिए हैं। ये आगे दिखाओ, देखो कितने ज़्यादा माचिस की स्टिक है इसके अंदर। और हमने सोचा कि दो बनाएं, एक के ऊपर जो अंडे के अंदर जो पीली सी जर्दी होती है उसको फ्राई करें और उसके ऊपर एक के ऊपर पूरा अंडा फ्राई करें। मैंने वीडियो में कहा था कि मैं आगे जाके बताऊंगा कि हम सिर्फ जर्दी ही फ्राई करने वाले हैं, तो हमने सोचा क्यों ना हम दो बना लें और एक के ऊपर पूरा अंडा फ्राई करने की कोशिश करें और एक के ऊपर सिर्फ जर्दी फ्राई करने की कोशिश करें और देखते हैं क्या जर्दी फ्राई होती है या पूरा अंडा भी फ्राई हो सकता है। तो जल्दी से अब मैं अंडे को काट कर इसके ऊपर डालूंगा और फिर माचिस के ज़रिए आग लगा देंगे। ये सारी माचिस की स्टिक्स ही हैं, तो इनसे जब आग बढ़ेगी तो शायद हो सकता है कि वो जल जाए, तो जो अंडा डालना है हमने हो सकता है वो पक भी जाए। पता नहीं क्या होने वाला है इस वीडियो में, देखेंगे अभी देखते हैं हम। भाई ये देखें मैं जर्दी अलग करने की कोशिश कर रहा हूँ हाथ के ज़रिए। ये तकरीबन हो गई आधी। जर्दी बिल्कुल सफ़ेदी से अलग हो चुकी है, तो मैं इसके ऊपर रखूँगा इसे। ऐसा रखूँगा कहीं फट ना जाए। ये कितनी अच्छी लग रही है इसके ऊपर। ये हमारी जर्दी बिल्कुल उसके ऊपर फिट आ गई, दिखाओ।
देखा वो सारी सफेदी बाहर आ गई, थोड़ी बहुत ही रहती है इसे डाल दो। ये जो सफेदी है ना, ये इसके ऊपर टिक नहीं रही, सिर्फ जो ना जर्दी है जो पीले कलर की वो ही टिक रही है इसके ऊपर, तो उसे ही पकाना पड़ेगा हमें। तो अब मैं आग जलाता हूँ और देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों अब हम इन स्टिक को, जिसके ऊपर हमने अंडे की जर्दी रखी हुई है, इसको आग लगाने जा रहे हैं और देखते हैं क्या ये फ्राई होती हैं या फिर ये जल जाती हैं। क्या होता है जब भी इस वीडियो में देखेंगे, अभी देखेंगे। दोनों को इकट्ठे लगाता हूँ। रेडी हो? देखो गाइस पीछे से दिखा, पीछे वो देखे गाइस, वो तकरीबन होता जा रहा है फ्राई। ओ वो जल गया गाइस। थोड़ी थोड़ी आग लग रही है। गाइस ये तो जल गए। ओह, मुकम्मल फ्राई तो नहीं हुआ। दोस्तों मैंने कहा था ना कि ऐसे एक्सपेरिमेंट पागल ही करते हो हमें। ये मार्च से जल तो गई, लेकिन अंडा जो जर्दी थी ना हमारी, वो पकी नहीं, फ्राई नहीं हुई, आधी भी नहीं हुई, तकरीबन जल गई है। देखो पता नहीं ये खाने लायक है या नहीं। तो दोस्तों मैंने सोचा क्यों ना ये इसको जर्दी को नीचे उतारते हैं और मार्चों को अलग अलग कर देते। फिर नहीं भाई, कच्ची है बिल्कुल, ये देखो कोई नहीं, पकी नहीं। इसको भी देखते हैं। नहीं नहीं, खाने के लायक नहीं है। मार्च से सारी नहीं जली, ऊपर ऊपर से जल गई। ये देखिए जो हमने गुच्छा बनाया था मार्चों का। क्या बना मार्चों का। रपटे वगैरह चढ़ा के मैंने अच्छे से जोड़ा था, बाद में वो सिलिकॉन वगैरह लगाई थी। खाने लायक तो नहीं है ये एक्सपेरिमेंट दोस्तों, तो पैसे ज़ाया करने वाली बात है। तो कैसी लगी हमारी ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें हमारी इस वीडियो को, और चैनल को कर लो सब्सक्राइब ऐसी अनोखी और मज़ाहिया और अजीब किस्म की वीडियोस देखने के लिए। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी नए एक्सपेरिमेंट के साथ। तब तक के लिए अपने दोस्तों से को दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ एंड अस्सलाम वालेकुम।